I gave you my heart. तो गाइस स्वागत है आपका फिर से मेरी एक नई वीडियो में। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में हम करने वाले हैं कि अमेज़ोन से मंगाए गए कीबोर्ड की अनबॉक्सिंग। तो फ्रेंड्स मैंने एक कीबोर्ड अमेज़ोन से ऑर्डर किया था 4 दिन पहले, तो मुझे आज ये मिल चुका है फ्रेंड्स। तो फटाफट से हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग और आपको इसको यूज़ करके दिखाते हैं। तो फ्रेंड्स पिछली बार की तरह मैं इस कीबोर्ड को भी अपने मोबाइल फ़ोन में ही ऑपरेट करके आपको दिखा सकता हूँ फ्रेंड्स। तो चलिए फ्रेंड्स फटाफट से हम करते हैं इसकी अनबॉक्सिंग। तो फटाफट से मैं इसकी टेप कट कर लेता हूँ फ्रेंड्स। तो दोस्तों ये कीबोर्ड एक्चुअली मेरे पास पीसी तो है नहीं, बट मैंने वीडियोस वगैरह एडिट करने के लिए और यूट्यूब की डिस्क्रिप्शन लिखने के लिए भी इस कीबोर्ड को ऑर्डर किया है। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा कीबोर्ड। तो दोस्तों इसकी पैकेजिंग कुछ खास नहीं है फ्रेंड्स। तो हम फटाफट से इस बॉक्स को रख देते हैं साइड पे और खोल के देखते हैं अपना कीबोर्ड। फ्रेंड्स ये कीबोर्ड USB सपोर्टेड है फ्रेंड्स। ये वायरलेस कीबोर्ड नहीं है फ्रेंड्स, ये वायर्ड है। और फ्रेंड्स हम इसे अपने मोबाइल फ़ोन, PC, लैपटॉप, कंप्यूटर वगैरह में चला सकते हैं फ्रेंड्स। तो हम देख लेते हैं इसको फटाफट से खोल के। तो दोस्तों ये USB 2.0 को सपोर्ट करता है फ्रेंड्स। तो हम फटाफट से ओपन कर लेते हैं इस बॉक्स को। तो फ्रेंड्स ये रहा हमारा कीबोर्ड। इसकी पॉलीथीन थोड़ी सी फटी हुई है फ्रेंड्स। तो हमें इसके बॉक्स के अंदर और कुछ नहीं मिलता है फ्रेंड्स। और ये रहा फ्रेंड्स हमारा कीबोर्ड। तो दोस्तों हमने कीबोर्ड को कर लिया है अनबॉक्स। इसकी क्लिकिंग वगैरह भी ठीक है और इसकी एक USB वायर की क्वालिटी मेरे को थोड़ी ठीक सी मतलब मीडियम रेटेड है। तो फ्रेंड्स इसके अंदर F1 से लेकर F12 तक सारी कीज़ हैं। और फ्रेंड्स इसके पीछे 2 एडजस्टेबल स्टैंड भी हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। ये 5 वोल्ट 0.5 मिली एम्पायर पे चलता है फ्रेंड्स। और इसकी क्लिक रेट भी ठीक है फ्रेंड्स। तो अब मैं फटाफट से आपको ले चलता हूँ अपने फ़ोन के इंटरफेस पे और दिखाता हूँ इसे यूज़ करके। तो वीडियो अच्छी लगे तो फ्रेंड्स लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। थैंक यू। तो फ्रेंड्स अब हम आ गए हैं गूगल क्रोम के अपने मोबाइल इंटरफेस पे फ्रेंड्स। तो अब हम फटाफट से सर्च बार पे क्लिक करते हैं और करते हैं टाइप अपने कीबोर्ड पे। तो दोस्तों ध्यान से देखिएगा, मैं अपने कीबोर्ड पे USB कीबोर्ड टाइप कर रहा हूँ फ्रेंड्स। और बिना मोबाइल की स्क्रीन को टच किए मैं ये कर रहा हूँ। आप जैसा कि देख सकते हैं मैं टाइप उधर कर रहा हूँ और फ्रेंड्स टाइप वो स्क्रीन कर रहा है। तो इसका मतलब हमारा कीबोर्ड अच्छी तरह से वर्क कर रहा है फ्रेंड्स। और अगर आपको भी छोटे मोटे कामों के लिए ये कीबोर्ड चाहिए तो प्लीज़ मैं सजेस्ट करता हूँ इसे मत खरीदेगा फ्रेंड्स। ये कैजुअल वर्क के लिए ठीक रहेगा, बट अगर आपको गेमिंग वगैरह के लिए चाहिए तो काफ़ी हैवी कीबोर्ड्स भी आते हैं गेमिंग वाले। तो फ्रेंड्स अब मैं एंटर का बटन दबा चुका हूँ और हमारा सर्च शुरू हो चुका है USB कीबोर्ड। तो फ्रेंड्स जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पर कीबोर्ड सर्च हो चुका है। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम बैक स्पेस दबा के चलते हैं वापस। और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोस के लिए, और वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल।